तो गले की समस्या बहुत रहती है, कईयों को थायराइड की समस्या, टॉन्सिल की समस्या रहती है, छोटी छोटी बात से गला खराब हो जाता है, एलर्जी हो जाती है। तो उज्जाई प्राणायाम, गले को टाइट करके आवाज को अंदर खींचना। कैसे? देखो, ऐसे आवाज को अंदर खींचना, प्रयास करें सभी, खींचे अंदर। खींचे खींचे, खांसी आती है कोई बात नहीं, खांसी कर लो। सभी गले के साथ कर लें। थायराइड, टॉन्सिल, गले के सभी रोग ठीक हो जाते हैं। कंठ सूला होता है, खांसी जुकाम ठीक होता है, खराटे आने बंद होते हैं उज्जाई प्राणायाम करने से। तो जिनको भी थायराइड की समस्या है, गले की समस्या है, तो पॉइंट जो आपको बताया ही था अंगूठे के नीचे वाला, ये सारा ये थायराइड, टॉन्सिल, गले के रोगों के लिए। इसको ऐसे पूरे दबाया कर, ऐसे अंगूठे से दबाते हैं आपको पता लगता है, जब उंगलियों से दबाते हैं तो आपको ढूंढने की जरूरत नहीं है, अपने आप पॉइंट पे अपने आप आ जाए। ठीक है, ऐसे दबा